तो पहले आप ये देखो। मैं हूँ असली एनी। हाँ ये तो हमने देख लिया, तू है असली एनी। क्या आप बता सकते हो असली एनी कौन है? ना मेरे पे नहीं बताया जाने का, रुक जा मैं गौरव को बुला रहा। ले भाई बताइए। उधर गया माइक का। ना हमें क्या पता लग रहा कौन सी असली यानी है। वो खड़ी नहीं, तू मुंह पत्ता अलग ही दिखाई दे रही है। तुमने सबने एक जैसे कपड़े पहन ले तो किसी को कुछ नहीं पता लगने का। देखते हैं क्या मेरे हस्बैंड मुझे ढूंढ पाते हैं या नहीं। तेरा पे आदमी नहीं पहचान पाने का तुझे, हम पहचान लेंगे। हम मेरी एनी कौन सी है? देख कैसे दांत फाड़ रही पीछे खड़ी खड़ी। अन्नी तेरे आदमी में इतनी बुद्धि ना है, अब उसे पता लग गया वो पीछे दांत फाड़ रही, आगे वो खड़ी है नहीं। मैं यहाँ हूँ। रुक मर। लग गया पता असली यानी कौन सी। अब तो मुझसे छोड़ो, नू बताओ इसे काली पैंट पर आगे क्यों खड़ी कर रखी। लिली जींस खत्म हो गई थी।